العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزیز طلبہ اکرام، گزشتہ مجلس میں ہم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت نقل کی تھی جس میں حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ تھا اور بہت سی باتوں کا، جنت وغیرہ کا. آج کے مجلس میں فصل ثالث کی چوتھی حدیث انشاءاللہ ہم آپ کو پیش کرنے جا رہے ہیں. حدیث پاک کے الفاظ ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن انس رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی لنا یوما الصلاة ثم رقی المنبر فاشار بیده قبل قبلة المسجد فقال قد اریت الان مذ صلیت لکم الصلاة الجنة والنار ممثلتين في قبل هذه الجدار فلم أرى كاليوم في الخير والشر. رواه البخاري. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز پڑھائی، صلی لنا یومن، پھر ممبر پہ چڑھے، ثم رقی المنبر، اور مسجد کے قبلے کی طرف اپنے دست مبارک سے اشارہ کر کے فرمایا کہ ابھی جب میں نے تمہیں نماز پڑھائی تو مجھے اس دیوار کے سامنے کے حصے میں جنت اور دوزخ کی تمثیلیں دکھائی گئیں. واقعہ یہ ہے کہ میں نے جتنی اچھی چیز اور جتنی بری چیز آج دیکھی ہے، اس سے اچھی اور بری چیز پہلے کبھی نہیں دیکھی. یہ بخاری شریف کی روایت ہے. اس میں البتہ صاحب توضیحات نے لکھا ہے، یہاں پر ایک سوال قائم کیا ہے کہ اگر یہ سوال کوئی سوال کرے کہ جنت اور دوزخ تو بہت وسیع و عریض ہیں، ان کو مسجد کی محدود دیوار میں حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح دیکھا؟ ایک سوال ہے جس کو صاحب توضیحات حضرت مولانا فضل محمد یوسف زئی نے قائم کیا ہے، اور حضرت دامت برکاتہم ہی اس کا جواب دیتے ہیں کہ کسی چیز کا عکس اس چیز سے بہت چھوٹا ہوتا ہے، کسی چیز کا عکس اس کی اصل چیز سے بہت چھوٹا ہوتا ہے. اور یہاں پر عکس کا ذکر ہے، اصل کا ذکر نہیں ہے. جیسے آج کل میڈیا اور کمپیوٹرائز کے دور میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ بڑی بڑی عمارتیں ہیں اور بڑے بڑے ٹاورس ہیں، لیکن ایک آئینے میں ان کا عکس آ جاتا ہے، تو ظاہر بات ہے کہ دیوار میں کسی چیز کا عکس ہونا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ کی طرف سے اعزاز تھا اور آپ کا معجزہ. دوسرا جواب یہ ہے کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے دیوار کی طرف سامنے حصے میں اصل حالت میں جنت و دوزخ کو دیکھا، نماز کی حالت میں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو انکشاف تام ہو جاتا تھا. حدیث کے الفاظ اس مطلب کے زیادہ قریب ہیں. یہ جواب ہوا جناب آپ کا صاحب توضیحات کا. اور اسی طرح سے صاحب مظاہر حق جدید نے اسی انداز کا سوال قائم کیا اور اس کے جواب بھی دیا ہے. فرماتے ہیں کہ جنت و دوزخ اس قدر وسیع و عریض ہونے کے باوجود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک دیوار میں کس طرح ممثل و منور ہو کر آ گئے، تو اس کا جواب یہ دیتے ہیں کہ کسی بھی چیز کی تمثیل و عکس کے لیے
किसी भी चीज़ की तमसील और अक्स के लिए ये मुतलक ज़रूरी नहीं होता कि उस चीज़ के असल तूल अर्ज के साथ मुनाकस हो, यानी सामने अक्स उसका नज़र आए। सबसे बड़ी मिसाल जैसे पानी या आईने में किसी चीज़ का अक्स देख लो, जैसे अभी हमने आपसे कहा कि आईने में आप पानी का भी अक्स देख सकते हैं और बड़े बाग का भी अक्स देख सकते हैं, मकान का भी अक्स देख सकते हैं। तो जो अक्स है वह असल बाग या मकान के हकीकी तूल व अर्ज़ के साथ हरगिज़ नहीं होता, बल्कि ये बात भी कही जा सकती है कि हदीस के मुतअल्लिक़ अल्फ़ाज़ लाजिम नहीं आता। जन्नत या दोज़ख़ की तमसील या तस्वीर दीवार के ऊपर नक्श या कंदा हो गई हो, बल्कि इन अल्फाज में उन तमसील को दीवार के सामने के हिस्से में देखने का जिक्र है, जिसका मतलब ये भी हो सकता है कि वो तमसीलें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीवार की समत में दिखाई गई हैं और इन तमसीलों का वजूद किसी और आलम में या किसी और जगह हो। इसी मजमून के एक और हदीस ये अल्फाज हैं, यानी मैंने हुजूर फरमाते हैं कि मैंने जन्नत और दोज़ख़ को इस दीवार के गोशे पर देखा। तो हदीस पाक के मफाहिम और शराह मुख्तलिफ शुर्राह ने अपने अंदाज़ से किए। बाज़ उलमा ने लिखा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद की ये मुराद नहीं थी कि मैंने जन्नत और दोज़ख़ को इस तरह देखा है कि उनकी तमसील दीवार के सामने के हिस्से में थी, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मतलब ये था, जैसा कि साहिब मज़ार हक़ ने लिखा है, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मतलब ये था कि मैंने अपनी रूहानी आँखों से जन्नत और दोज़ख़ को देखा है जबकि मैं क़िबले की तरफ की दीवार के सामने था। अब इस सूरत में इस शक्ल में कोई शक्ल वाक़ नहीं होता, बाकी हकीकत हाल अल्लाह जाने और पैगंबर अलैहिस्सलाम के साथ खुदा ताला का ये मामला बिल्कुल आयन है, इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मकाम और मर्तबा खुदा ताला के पास है उससे ये बात बाईद नहीं हो सकती, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम और मर्तबे को हम आम इंसानों पर मुंतबिक नहीं कर सकते तो सवाल ही पैदा नहीं होता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौजज़ात तौर पर खुदा ताला बहुत सी चीज़ें इनायत फरमाते हैं, उनमें से ये भी हैं। ये हदीस हुई और इसके बाद बच्चों दूसरा बाब शुरू होता है, हम बाब के आगाज़ की बातें आपको बतला देते हैं और उसके बाद फिर इंशाल्लाह हदीस पाक हम तिलावत करेंगे। बाब है बाब बदइल खल्क़ी व ज़िक्रिल अंबिया अलैहिमुस्सलाम, यानी इब्तदाए पैदाइश और अंबिया अलैहिस्सलाम के ज़िक्र का बयान। इसमें शुराए हदीस ने मुख्तलिफ बातें कही हैं इब्तदा से मुतालिक। हज़रत साहिब मज़ार हक़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इब्तदाए पैदाइश से मुराद इस कायनात का आलम वजूद में आना और मखलूक़ात की पैदाइश व तख्लीक़ का सिलसिलेवार शुरू होना है। अंबिया अलैहिस्सलाम चूँकि इस कायनात का जौहर हैं, वो दीन व मिल्लत की तदवीन व तरबियत का नुक्ते आगाज़ इन्हीं की ज़ात है और उमूर आलम का नज़्म व इंतज़ाम और इस्लाह इन्हीं हज़रात से वाबस्ता है, और नौए इंसानी की पैदाइश का सिलसिला अबुल बशर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से ही शुरू होता है जो पहले नबी हैं। इसलिए इन मुक़द्दस नफूस के ज़िक्र के उन्वान को बाब का दर्जा दिया गया, बाब बनाया गया। हम सब जानते हैं कि सबसे पहले ये अम्र ज़हन नशीन रखना चाहिए कि तमाम मज़ाहिब समावी और मिल्लतें यहाँ तक के मजूसी भी इस बात पर मुत्तफिक हैं कि ये आलम ये दुनिया हादिस है, यानी ये दुनिया और दुनिया के हर चीज़ आदम से वजूद में आई है, खुदा ताला के सिवा कोई भी चीज़ पहले मौजूद नहीं थी, बाद में अल्लाह ताला ने हर चीज़ को वजूद बख्शा,
जैसे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कान अल्लाह वलम यकुन माअहु शय, सिर्फ अल्लाह की ज़ात मौजूद थी और उसके साथ किसी चीज़ का वजूद नहीं था। चुनांचे सबसे पहले अल्लाह ताला ने लौह कलम को पैदा किया, मखलूकात को, और मखलूकात को पैदा करने से पहले एक किताब इन्हें तकदीर लिखी, उसके बाद अर्श कुर्सी आसमान ज़मीन फरिश्ते और जिन्नात इंसान को पैदा किया। ये वो मालूमात हैं जो हज़रत अल्लामा साहिब मज़ाहिर हक़ ने अपनी किताब में दर्ज किए हैं, और चंद वो मालूमात हैं जिसको साहिब तौज़ीहात शरह मिशकात ने हज़रत मौलाना फजल मोहम्मद यूसुफ़ ने अपनी किताब तौज़ीहात में बयान की हैं, जिसका ख़ुलासा हम आपको पेश करने जा रहे हैं। देखिए, उन्होंने कुरान पाक की आयत लिखी पहले, वजअलना मिनल माई कुल्ल शैइन हय। फरमाते हैं कि कायनात की तख्लीक और उसकी इब्तिदा किस तरह हुई, एक सवाल, और इससे मुतालिक हज़रत अल्लामा रहमतुल्लाह अलैह ने सिफ़त अहल जन्नत के अंदर भी इसको पेश किया है। खुलासा ये है कि अल्लाह ताला पहले से थे, उनके साथ कोई और चीज़ नहीं थी। कान अल्लाह वलैसा माअहु शै। फिर अल्लाह ताला ने अपने कुदरत से एक सब्ज़ मोती पैदा फरमाया है और उसको गज़ब की निगाह से देखा तो वह पिघल गया, जिससे पानी वजूद में आ गया। वकान अर्शुहु अलल मा, इस आयत में इसी कैफियत की तरफ इशारा है। फिर अल्लाह ताला ने पानी को रौब और जलाल के नज़र से देखा तो पानी उबल कर खुश्क हो गया, नीचे तलछट रह गया, ऊपर धुआं उठा, इसी धुएं से अल्लाह ताला ने आसमानों को पैदा किया। थुम्मा इस्तवा इलस समा वहिया दुखान, इस आयत में इसी की तरफ इशारा है। फिर अल्लाह ताला ने ज़मीन हमवार फरमाई, वल अर्द बाद ज़ालिका दहाहा, इस आयत में उसकी तरफ इशारा किया गया कि ज़मीनों की पैदाइश पहले है मगर फैलाओ बाद में, और आसमानों की तख्लीक ज़मीन की तख्लीक के बाद है मगर तज़ईन और सवारना ज़मीन के सवारने से पहले है, क्योंकि कायदा ये है कि छत की सफाई और डेकोरेशन पहले होता है, फर्श का बाद में होता है। और साहिब बदायज़ुहूर फ़ी वक़ाइद्दुहूर नामी किताब में ये तमाम तफसीलात मौजूद हैं। इसी तरह हज़रत शेख अब्दुल हक रहमतुल्लाह अलैह की किताब अशियातुल लमआत में भी तमाम तफसील मौजूद है। बनी आदम की तख्लीक का आगाज़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हुआ। तमाम अहले हक इस पर मुत्तफिक हैं कि ये आलम हादिस है, पहले नहीं था, फिर अल्लाह ताला ने उसको वजूद बख्शा, लौह कलम पैदा किया, ज़मीन आसमान बनाया, ज़मीन पर पहाड़ नसब किए, अर्श कुर्सी पैदा किए, फरिश्ते जिन और इंस पैदा किए। फिर एक वक्त ऐसा आएगा कि सब फना हो जाएंगे और सिर्फ अल्लाह की ज़ात बाकी रहेंगी, जिसकी तरफ एक शायर ने इशारा किया है, अला कुल्लु शैइन मा खला अल्लाहु बातिलु व कुल्लु नईमिन ला महाला तज़ाइलु। आज के इस मजलिस में हम इसी कलाम पर इक्तफा करते हैं, और आगे के मजलिस में इंशाल्लाह इस बाब से मुतालिक हदीस पाक इंशाल्लाह पेश करेंगे। वस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। السلام عليكم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.